Hello children, welcome back to Spark Physics by Ashish Sharma sir, the easy and simple way to learn the concept of physics. I am back with a new video, that is, again under the heading Magnetic Effect of Current, the force on a current carrying conductor in a magnetic field. We will be keeping a conductor in the magnetic field aur hum pata karenge ki how much force it experiences. So let's see here the diagram. Before that, I am sure you are liking all my videos. Please don't forget to share, like and comment. Please share it to maximum, to your friends, to your family friends, so that I can get more subscribers, and which will be motivating me to give you more videos with the new concepts of your syllabus. Thank you everyone in the beginning itself. So let's begin. We have a wire, PQ wire of length L we have taken. We have taken a negative charge, suppose a single charge over here, and we will discuss about that. If it moves in this direction, then current will be opposite to that. Current is always opposite to the negative charge. So drift velocity is in this direction, current is in this direction. If we take length vector, then IL vector in this direction, right? Suppose magnetic field is acting at Z direction. Okay, so we will find out the force, the magnetic force exerted on the charge kitna hota hai. F is equal to Q V cross B. Hum pehle derive kar chuke hain pichle videos mein, aap please dekhiye, samajhiye how it has been discussed and how it is derived. So F is equal to Q VB, V cross B, there Q is the charge. Here since we are taking the electron, so it is minus charge. Electron mein minus charge hota hai. Yadi hum a number of electrons le lein per unit volume, to total number of electrons kya hoga? N into volume. Volume kitna? A into L, where A we have taken its area. So total force, that will be N times F, which will give you N AL this one, into minus E VD cross F. You take E common and minus sign L inside. Why? Because you see here what we are going to do. L into VD. VD is vector here. We can write which is equal to VD into L vector with minus sign here. Because this VD vector and L vector opposite to each other. So this minus of LVD we can write positive of VD into L vector. Right? Here we are talking about VD as a vector, here L as a vector. So we are substituting minus LVD as VD into L vector. VD humne bahar le liya, L vector into B. And this is what? Current I. In current electricity we have discussed. So F is equal to I L cross B. In magnitude how much it will come? In magnitude it will come F is equal to I L B sine theta, right? Here theta is angle between B and I. If we take theta equal to 0 degree or 180 degree, you will get force is equal to 0, okay? And if you take theta equal to 90 degree, you will get F is equal to ILB, which is the maximum value. Yes? 0 or 180 rakhenge? Kiske beech mein? B or I ke beech mein. Yadi magnetic field ka direction isme ho gaya, to theta 0 ho jayega. Ye is direction ho gaya, to 180 ho jayega. In that case, it will be, force will not be experienced by the conductor. But if it is 90 degree, it is experiencing maximum force. What about the direction of this force? Direction of F. It is given by Fleming's left hand rule. Kaise nikalenge? Dekhiye, magnetic field upward, current y direction. What about thumb? Thumb will give you the direction of force. It will be coming outward, that means your third axis, that is x axis, which is this way. This x is not like going down, it is coming like this. So the force is acting outward. Okay, very easy topic. This finishes with
This topic, a very important topic of class 12 syllabus, that is of the chapter magnetic effect of current. बहुत अच्छे से करना है. The question comes, force between two parallel current carrying conductors. और ये जो हम force निकालेंगे इससे हम SI unit of current को भी define कर सकते हैं, that is ampere. वो हम last में ये force निकालने के बाद, द क्वेश्चन कम्स टू फाइंड आउट दिस फोर्स एंड हेंस डिफाइन SI यूनिट ऑफ करंट. तो बच्चे क्या गलती करते हैं, हेंस डिफाइन SI ऑफ करंट, SI यूनिट ऑफ करंट में क्या कर देते हैं, 1 एम्पियर इज इक्वल टू 1 कूलम्ब बाई 1 सेकेंड. हेंस डिफाइन का मतलब होता है कि जो आपको क्वेश्चन में पूछा गया है उसी को बेस लेकर या उसके ही फॉर्मूले को यूज करके आपको वो एक्सप्लेन करना है. ओके, सो लेट्स सी व्हाट वी हैव डन हियर. Two parallel current carrying conductor AB and CD are the two parallel current carrying conductors. I1 and I2 is current in the same direction in both the conductors. तो हमने यहाँ पर दोनों ही वायर में एक ही डायरेक्शन में करंट लिया है I1, I2. ठीक है, हम अपोजिट डायरेक्शन में भी ले सकते हैं, वो हम आपको केस बताएंगे डायग्राम बनाकर लास्ट में. पहले इसको देखिए कि हमने यदि A और B, अच्छा, और दोनों के बीच में हमने जो सेपरेशन लिया है वो डी सेपरेशन है. ओके, अब इस करंट कैरिंग वायर में जो मैग्नेटिक फील्ड बनता है करंट कैरिंग वायर में, वो कैसे बनता है. थंब विल गिव यू द डायरेक्शन ऑफ करंट, फिंगर्स, कर्लिंग ऑफ फिंगर्स विल गिव यू मैग्नेटिक फील्ड. सो हियर वी हैव टेकन सर्कल्स. अब एक सर्कल ऐसा भी है जो हमने ये पॉइंट ले लिया जहां पर हमको मैग्नेटिक फील्ड चाहिए था. तो इस करंट कैरिंग ए बी वायर की वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड हुआ वो B1 हुआ, और उसका डायरेक्शन क्या होगा, टेंजेंशियल. जब आपने ये वायर लिया मैग्नेटिक फील्ड ऐसे हुआ तो जो सर्कुलर रिंग्स बन गए, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बन गई, उसका टेंजेंट क्या बताता है किसी भी पॉइंट पर, डायरेक्शन ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड. तो डायरेक्शन कैसा देगा, करंट मैग्नेटिक फील्ड ये बना इस तरह से, तो डायरेक्शन ये बन गया आपका. अब देखिए करंट कैसा है, ऊपर की तरफ. मैग्नेटिक फील्ड इस पॉइंट पर देखिए कहाँ है, अंदर की तरफ. मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ, करंट ऊपर. थंब विल गिव यू द डायरेक्शन ऑफ फोर्स. अभी हमने देखा था इसके पहले, वी हैव सीन फोर्स एक्सपीरियंस बाय द कंडक्टर, करंट कैरिंग कंडक्टर. तो यहां पर हमने देखा फोर्स कहां मिल रहा है, F2 इज द फोर्स ऑन CD वायर. किसकी तरफ मिल रहा है, AB की तरफ. तो देखिए ये तो हमने जो सारी चीजें आपको बता दी वही लिखी है. मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस्ड बाय I1 एट एनी पॉइंट ऑन CD. CD के किसी भी पॉइंट पर जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगा वो क्या होगा, B इज इक्वल टू म्यू नॉट I अपॉन 2π D. D इज हियर द डिस्टेंस. हम निकाल चुके हैं मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू स्ट्रेट कंडक्टर, वही फॉर्मूला हमने यहाँ लगाया है. और इसका डायरेक्शन क्या है, परपेंडिकुलर एंड इट इज इन टू, राइट, इस तरह से अंदर की तरफ. ओके, अब ये जो मैग्नेटिक फील्ड है इट विल एग्जैक्ट फोर्स ऑन CD पर फोर्स लगाएगा. कितना फोर्स लगाएगा, जो हमने डेरिवेशन अभी किया है इसका, F इज इक्वल टू ILB साइन थीटा. फोर्स लगा F2, I2 इज द करेंट ऑन दैट वायर, L इज द लेंथ ऑफ द वायर, एंड B1 इज द मैग्नेटिक फील्ड एक्टिंग एट दैट पॉइंट. सो साइन इज हाउ मच, एंगल इज एंगल बिटवीन लेंथ एंड मैग्नेटिक फील्ड 90 डिग्री. सो नाउ F2 इज इक्वल टू I2L, B की वैल्यू हमने ये वाली सब्स्टिट्यूट कर दी, तो वी आर गेटिंग म्यू नॉट अपॉन 2π I1 I2 अपॉन D इंटू L. ये तो आया टोटल फोर्स एक्टिंग ऑन द वायर. सो वी विल सी नाउ इफ फोर्स पर यूनिट लेंथ इज आस्ट, फोर्स पर यूनिट लेंथ दैट विल गिव यू F सपोज इक्वल टू F2 अपॉन L विल गिव यू म्यू नॉट अपॉन 2π D, L विल कैंसिल. We are left with I1, I2. This is the force per unit length. Okay. What about the direction of this force? It is given by Fleming's left hand rule. Okay. कहाँ मिला हमको, देखिए left hand rule से, it is inward on the wire CD and inward on the wire AB. तो दोनों जब अपोजिट लगे तो दे आर द अट्रैक्टिव फोर्सेस. यस, एक फोर्स
towards CD, another force towards AB, you will find they are attractive in nature. दोनों फोर्स क्या करेंगे, एक दूसरे, दोनों वायर्स क्या करेंगे, एक दूसरे के नज़दीक आएंगे. दोनों फोर्स एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, एक दूसरे वायर को अट्रैक्ट करेंगे. हिंस डिफाइन, द क्वेश्चन आस्क्ड, हिंस डिफाइन एसआई यूनिट ऑफ करंट. फॉर दैट व्हाट यू नीड टू डू इज फ्रॉम दिस एक्सप्रेशन ओनली विल बी डिफाइनिंग एसआई यूनिट ऑफ करंट, दैट इज एम्पियर. हमको मालूम है करंट होता है चार्ज बाई टाइम, तो हम डिफाइन कर सकते हैं व्हेन वन कूलम ऑफ चार्ज फ्लोस इन वन सेकेंड. बट व्हेन इन द क्वेश्चन इट इज आस्क्ड कि आपको डिफाइन करना है by using the question which is asked, like force पूछा है, hence define कहा है, तो आपको यहीं से define करना पड़ेगा. तो हम यहाँ से कैसे define करेंगे, ये देखिए ampere. If we take I1 and I2 1 ampere, distance between them is 1 meter, तो यहाँ से जो आपका expression आया है I1 I2 भी आपने 1 ले लिया, d भी 1 ले लिया, तो क्या बचा, mu not upon 2 pi बचा. और mu not upon 2 pi की वैल्यू हम कितनी रख सकते हैं, 2 into 10 to the power minus 7 न्यूटन पर मीटर. ओके, तो यहां से हमको डिफाइन करना है एसआई यूनिट ऑफ करंट एम्पियर. कैसे, देखिए, वन एम्पियर इज दैट स्टेडी करंट विच ऑन फ्लोइंग इन ईच ऑफ टू पैरेलल इनफाइनाइटली लॉन्ग कंडक्टर्स. वी आर टेकिंग इनफाइनाइटली लॉन्ग कंडक्टर्स ऑफ नेग्लिजिबल क्रॉस सेक्शन प्लेस्ड इन वैक्यूम एट ए डिस्टेंस ऑफ वन मीटर. हमने कंडीशन ले ली वन मीटर फ्रॉम ईच अदर. प्रोड्यूसेस बिटवीन देम a force of 2 into 10 to the power minus 7 newton per meter of their length. ठीक है, हमने ये जो conditions ली थी वही इस definition में हमने लगाई हैं और define किया है. तो इसी तरह से आपको define करना है, coulomb per second से यहाँ पर define नहीं करेंगे. ठीक है, so this finishes for definition of ampere. हम आपको एक डायग्राम बनाकर बता देते हैं कि यदि इसमें डायरेक्शन हम किसी एक वायर में उल्टा कर दें, यानी अपोजिट टू द फर्स्ट वन, तो व्हाट विल हैपन, वो फोर्स कैसा मिलेगा हमको, रिपल्सिव फोर्स मिलेगा. लेट्स सी इन द डायग्राम. ये देखिए, जब हमने करंट ए बी में अपवर्ड डायरेक्शन में लिया है, सी डी में डाउनवर्ड डायरेक्शन में, यहाँ हमने क्या किया था, दोनों में एक ही डायरेक्शन अपवर्ड डायरेक्शन में लिया था. तो जब इसमें अपवर्ड डायरेक्शन में लिया है, तो इसकी वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो तो यही रहेगा, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड विल बी लाइक दिस, बिकॉज ऑफ दिस इट विल बी लाइक दिस. तो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन तो इनवर्ड हो गया, ठीक, लेकिन करंट कहाँ है, नीचे की तरफ. तो मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ, करंट नीचे. देखिए फोर्स कहाँ जा रहा है, आउटवर्ड. सिमिलरली हियर मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू दिस वायर, यहाँ करंट नीचे की तरफ है, मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन ये हुआ, तो वहाँ टेंजेंट जब हम बनाएंगे तो B2 इनवर्ड हो गया, करंट ऊपर की तरफ है. लेट्स सी, मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड, करंट अपवर्ड, फोर्स दिस वे आउटवर्ड. देखिए दोनों में F1 F2 कैसे लग रहे हैं, एक लेफ्ट की तरफ एक राइट की. सो हियर यू कैन सी द फोर्सेस आर रिपल्सिव इन दिस. ओके, देयर विल बी रिपल्शन बिटवीन द वायर्स. दोनों जो वायर आपने ले लिए, इस तरह से आपने जो दोनों वायर लिए हैं, पहले वाले केस में फोर्सेस अट्रैक्टिव था तो ऐसे लग रहा था, और दूसरे केस में क्या हुआ, दे आर गोइंग अवे, फोर्सेस इस डायरेक्शन में लग रहे. ओके, दिस फिनिशेस विद टुडेज टॉपिक. थैंक यू एवरीवन फॉर वॉचिंग द वीडियो टिल द एंड. डोंट फॉरगेट टू Like, share and subscribe. Thank you, everyone.